हाय फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल आरकेडी टेक 2। टेक्नोलॉजी वीडियो रोजाना देखने के लिए सब्सक्राइब करें मेरे यूट्यूब चैनल को, क्योंकि ऐसा वीडियो मैं रोजाना लाता रहता हूं। आज का वीडियो में मैं एक एमआई का ईयरफोन अनबॉक्स करने वाला हूं। तो चले दोस्तों, शुरू करते हैं। जो मैंने mi.com से मंगवाया, तो चले दोस्तों इसको अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं इसमें प्रोडक्ट कैसा है, और इसको इस्तेमाल करके भी देखते हैं कैसा आवाज आता है। चलिए। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे निकल गए हमारे ईयरफोन। तो इसको बाद में अनबॉक्स करते हैं, पहले देखते हैं इसको बिल कितना आया। ये है दोस्तों बिल, जो 449 का है। इसको साइड में रख देते हैं और इसको अभी अनबॉक्स करते हैं। ये निकल गए हमारे मेन ईयरफोन। तो इसको अब ओपन करते हैं। ये है मेन ईयरफोन। यहाँ पे आपके 3 ऑप्शन मिलता है, 2 तो टोपी का और इसके साथ में एक लगा हुआ रहता है। तो चले दोस्तों, इसको इस्तेमाल करके देखते हैं ये कैसे बजता है। यहाँ पे लेफ्ट राइट का ऑप्शन भी दी गए हैं, तो आप देख के कान में डालें। फटाफट से एक म्यूजिक प्ले करते हैं। फ्रेंड्स, ये ईयरफोन बहुत ही अच्छा है। इसका बेस क्वालिटी बहुत ही शानदार है, और मैंने इस ईयरफोन से बात भी करके देख चुका हूँ एक बार। जो मैंने काट दिया पहले से, वीडियो में काट दिया, नहीं तो लंबा हो जाता। अगर आप इसको खरीदना चाहते हो तो mi.com पे 449 पे आपको मिल जाएगा। मेरा एक चैनल और भी है जिसका नाम है टेक जानकारी। आप वहाँ जाके हर तरह की टेक्नोलॉजी भित्तिक नया वीडियो रोजाना देख सकते हैं। मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो ठीक है दोस्तों, आज का वीडियो यही तक था। कल मिलेंगे फिर एक नए वीडियो में नया जानकारी लेके।